तो हेलो फ्रेंड लोग, हमारा नाम है राज विवेक और आप देख रहे हैं ऑफिशियल राज विवेक। तो दोस्तों, आज के हम खाने के चैलेंज वीडियो में खाएंगे भात, चना दाल और परोर की सब्ज़ी, और ये थोड़ा बहुत भुजिया है और ये एक प्याज है। तो दोस्तों चलिए इसे हम फिनिश करते हैं, पर उससे पहले अगर आप सब मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अच्छा लगे वीडियो तो आप सब इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से करिए। और एक बात, हाँ दोस्तों, आप सब इस वीडियो के लिए 1000 लाइक कंप्लीट कर दीजिए। तो दोस्तों चलिए इसे हम स्टार्ट करते हैं खाना। चलिए दोस्तों पानी पी लेते हैं। वैसे दोस्तों आज आपके घर में क्या पका है, कमेंट करके बताइएगा।
है।